ਗੱਲ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਸੌਦਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਸੌਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੜਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਸੌਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਦਿਲ ਜਿੱਤ ਗਿਆ, ਦਿਮਾਗ ਹਾਰ ਗਿਆ। ਗੱਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੋਸਤ, ਵੀ ਮੈਂ ਦਾਰੂ ਪਾਣੀ ਬਹੁਤ ਪੀਤਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ, ਬਟ ਹੁਣ ਤੌਬਾ ਹੋ ਗਈ, ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕੋਟਾ ਖਤਮ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ। ਇੱਕ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀ ਕੁੱਤੇ ਝਾਕ, ਮੈਂ ਕੁੱਤੇ ਝਾਕ ਵੀ ਛੱਡਤੀ। ਜਿੰਨਾ ਕੁਛ ਵਧੀਆ ਕੀਤਾ ਉਹ ਸਾਰਾ ਮੇਰਾ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਕ੍ਰੀਏਸ਼ਨ। ਜਿੰਨਾ ਗਲਤ ਹੋਇਆ ਉਹ ਹਰਦੀਪ ਤੇ ਆ ਰਿਹਾ ਤੇ ਭਾਜੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ, ਜਾਂ ਅਮਨ ਨੇ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ। ਕ੍ਰੈਡਿਟਸ ਸਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇਣੇ ਆ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਾੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਚਾਰਿਆਂ ਦੇ ਹਿੱਸੇ। ਇਹ ਫਿਲਮ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ, ਆ ਗਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰਾਂ ਦਾ ਹੀਰੋ ਬਣਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਗਰਲਫ੍ਰੈਂਡ ਔਰ ਆਪਣੀ ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਲਾਂਚ ਕਰਨਾ ਸੀ। ਯਾਰ ਕਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਲਾਂਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਆਰੇ ਬੱਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸੋਚੋ ਕਿੰਨੀ ਮਾੜੀ ਇਮੇਜ ਹੈ ਮੇਰੀ। ਕੋਈ ਪਤੀ ਆਪਣੀ ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲਾਂਚ ਕਰਕੇ ਸੇਫ ਫੀਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਡਿਜੀਟਲ ਸੀਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸੀਰੀ ਕੱਢ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ, ਕਡੋਸ ਟੂ ਯੂ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸੀਰੀ ਐਕਚੁਅਲ 'ਚ ਇਨਵੈਂਟ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਐਪਲ ਤੋਂ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ। ਸੋ ਇਸ ਦੇ ਲਈ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਾਂਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਭਾਜੀ ਤੋਂ, ਸਾਡੇ ਅਵਤਾਰ ਭਾਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਪੰਜਾਬ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲ ਤਾਂ ਕਾਪੀਰਾਈਟ ਹੈ ਸੀਰੀ ਦਾ, ਸਾਡੇ ਪੁਸ਼ਤਾਂ ਤੋਂ, ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਤੋਂ, ਦਾਦਿਆਂ ਪੜਦਾਦਿਆਂ ਤੋਂ ਸੀਰੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤੁਰੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੇਸ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਇਹੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਨਾ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਆਪਣੇ ਖੇਤ ਬੈਠਾ ਸੀਗਾ, ਮੈਂ ਅਜੇ ਵੀ ਖੇਤੀ ਕਰਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦਿਆਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਖੇਤ ਬੈਠਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖੀ ਵੀ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਆਪਣੇ ਸੀਰੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ। ਉਹ ਨਿਊਜ਼ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਦੇਖੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਨਿਊਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸੀਰੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਮਿੱਠੂ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਜੇ ਫੇਰ ਕੀ। ਪਰ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜੋ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਫਿਲਮ ਲਿਖ ਕੇ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਈ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈਗਾ ਹੇ ਸੀਰੀ ਵੇ ਸੀਰੀ, ਜਿਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਟ੍ਰੇਲਰ ਦੇਖਿਆ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਟ੍ਰੇਲਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋਊਗਾ ਅਤੇ ਫਿਲਮ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਊਗੀ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉਹ ਫਿਲਮ ਅਮਰਜੀਤ ਅਤੇ ਸ਼ਿਖਾ ਜੀ ਨੂੰ ਸੁਣਾਈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਆਈ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਫੈਕਟ ਮੈਂ 6-7 ਸੁਣਾਏ ਸੀਗੇ। ਮੈਂ ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਕੰਸੈਪਟ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਹ ਸੀਗੇ, ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰਾਈਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਆਹ ਕੰਟੈਂਟ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਜੜ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ, ਆਪਾਂ ਇਹੀ ਕੰਟੈਂਟ ਕਰਨਾ। ਸੋ ਹੇ ਸੀਰੀ ਵੇ ਸੀਰੀ ਫਿਲਮ ਬਣੀ ਹੈ ਜੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨਾ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਫਿਲਮ ਹੈ ਇਹ, ਹੈ ਨਾ, ਤੋ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਸਪੋਰਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਪੋਰਟ ਕਰਿਓ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਸਰ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਬੱਬਰ ਜੀ ਕੋਲ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਆ ਰਹੇ ਬੱਬਰ ਸਰ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਅੱਛਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖੋ, ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਮੈਮ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਧਰ ਹੀ ਜਾਣਾ ਪੈਣਾ ਐਜ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਸੇ, ਬਿਕੋਜ਼ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਇਜ਼ ਆਲਵੇਜ਼ ਰਾਈਟ। ਸੋ ਭਾਜੀ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਅਨਾਊਂਸ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਐਂਡ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਹੋਰ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ, ਐਤਕੀ ਇਹ ਸੀਰੀ ਇਹ ਸੀਰੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਟਰੈਵਲ ਕਰਦੀ ਹੈ ਨਾਲ, ਉਹ ਹੈ ਯਾਰ ਮਿਲਣ ਵਾਲਾ ਅਵਤਾਰ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅਵਤਾਰ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮਤਲਬ ਹਰ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਬਸ ਉਹੀ, ਉਹ ਗਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਅਵਤਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਏ, ਐਂਡ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਐਕਸਾਈਟਡ ਹਾਂ ਇਸ ਫਿਲਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ। ਬਟ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਕੁਛ ਵੀ ਕਹਾਂ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਆਉਂਦਾ, ਪੰਜਾਬੀ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਫੀਲਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ, ਆਪਣੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਇੰਨਾ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਸੋ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਸੋ ਮੱਚ ਫੋਰ ਦੈਟ। ਥੈਂਕ ਯੂ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਆਪਣਾ ਵੈਲਕਮ ਜਾਂ ਪਿਆਰ ਜਤਾ ਦਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਅੱਛਾ ਹਾਂ, ਯਾਰ ਅਨਮੁੱਲੇ ਦਾ ਕੀ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ? ਯਾਰ ਅਨਮੁੱਲੇ ਆਲਵੇਜ਼ ਟਰੈਵਲਸ ਵਿਦ ਯੂ ਭਾਜੀ, ਟਰੈਵਲਸ ਅਲੋਂਗ, ਇੱਦਾਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਮਤਲਬ ਇੰਨਾ ਮੈਮ ਨਹੀਂ ਟਰੈਵਲ ਕਰਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿੰਨਾ ਉਹ ਕਰੈਕਟਰ ਟਰੈਵਲ ਕਰ। ਹਾਂ, ਇਹ ਗੱਲ ਸਹੀ ਹੈ, ਲੋਕ ਮੈਨੂੰ ਆ ਰਿਹਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੁਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਐਂਡ, ਬਟ ਯਾਰ ਅਨਮੁੱਲੇ ਦੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਜੈਨੂਇਨ ਗੱਲ ਹੈ ਸਰ, ਮੈਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ? ਯਾਰ ਅਨਮੁੱਲੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸਭ ਨੇ ਵੇਖੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਹਾਂ ਯਾਰ, ਦੱਸਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲੇਗੀ ਗੱਲਾਂ। ਹਾਂ ਵੇਖੀ ਆ। ਤਾਂ ਯਾਰ, ਯਾਰ ਅਨਮੁੱਲੇ ਦੇ ਟਾਈਮ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ ਨਾ, ਯਾਰ ਅਨਮੁੱਲੇ ਆਈ, ਯਾਰ ਅਨਮੁੱਲੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸਰ ਜਟਸਨ ਗੋਲਮਾਲ ਆਈ, ਜਟਸਨ ਗੋਲਮਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਨੋਟੀ ਜਟਸ ਆਈ। ਇਹ ਤਿੰਨੋਂ ਫਿਲਮਾਂ ਜਨਰਲੀ ਰੱਬ ਦੀ ਮਿਹਰ ਹੈ, ਤਿੰਨੋਂ ਫਿਲਮਾਂ ਟੱਕ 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 ਸੁਪਰ ਹਿੱਟ ਹੋਈ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੱਲੀ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਯਾਰ ਅਨਮੁੱਲੇ। ਐਂਡ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦਾ, ਇਹ ਤਿੰਨਾਂ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਡਬਿੰਗ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਡਬਿੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਯਾਰ ਹੁਣ ਜੇ ਹੈਗੀ, ਮੈਂ ਜੋ ਵੀ ਫਿਲਮ ਕਰਾਂਗਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਆਪ ਡਬਿੰਗ ਕਰਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਜਨੂਇਨ ਇੱਕ ਟੀਚਰ ਰੱਖਿਆ ਵੀ, ਐਂਡ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚੱਲ ਯਾਰ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿੱਖਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਲੈਟਸ ਡੂ ਦਿਸ। ਐਂਡ ਮੈਂ ਕੀਤੀ,
एंड जिहड़े दिन मैं प्रॉपर पंजाबी डब के फिल्म करती वो फिल्म नहीं चली। ए सच्ची गल है, ए मेरे नाल होया है एंड वो फिल्म नहीं चली। एंड मैं क्या यार, हेलो जी की हाल है तुहाडे सर, हैं वाह वाह वाह, हाँ तो वो फिल्म नहीं चली। मैं क्या यार ऐ तो ठीक नहीं होया। फिर गैप आ गया, फिर गैप आया, उस तो बाद मैं एक पंगा लीता है ना, वो रब की मेहर सी। फिर उस तो बाद मैं सोचा यार हुण मैं की करा, मैं की करा। तो फिर आइडिया लाया यार कुछ ना कुछ तो करना पाऊगा, दोबारा इन्ना वड्डा गैप नहीं देना है 7-8 साल तक, की करिए की करिए। फिर मैं वो सारे प्रोड्यूसर का हीरो बना जिन्हों अपनी गर्लफ्रेंड और अपनी वाइफ नू लॉन्च करना सी, जिन्हों लॉन्च करना सी। वो कहते यार किस दे नाल असी अपनी वाइफ नू लॉन्च कर सकते हैं, हैं जिस दे नाल असी सेफ फील करांगे, हैं आरे बब्बर दे नाल करदे। सोचो किन्नी माड़ी इमेज है मेरी, हैं कोई पति अपनी वाइफ नू मेरे नाल लॉन्च करके सेफ फील कर रहा सी। उस तो बाद करदे करदे सारी चीज़ें करदे सर ए फिल्म मैनू मिल गई। मैं जेन्युइनली कह रहा ए फिल्म मैनू तां कित्थे होर जा रही सी। अच्छा ए देखो ए होंदी, मैं सच्ची गल कह रहा ए फिल्म कित्थे होर जा रही सी, आ गई मेरे कोल। क्योंकि नहीं नहीं सर ऐसे मीडिया नहीं है, की है परिवार है, की है परिवार, ले परिवार से सिर्फ 4 लोग हैं, की है आ पॉइंट बना है ना। एक जड़ी आवाज तुहानू घट आई है फुफड़ जी सीगे परिवार दे रिश्ते दे। तो वह सही है एंड आज इस फिल्म नू लेकर आए हैं सी, बहुत एक्साइटेड है। क्या बात है भाजी, सो गिव इट अप फॉर आया बाबा यार वंस अगेन वेरी, क्योंकि जरा स्टैंड अप कॉमेडी का छोटा जहा झलक है सू देखने को मिल गया। थैंक यू सो मच, सू फ्री दिखाया पे भी कर सके इस करके आप पहले पहले पता ही नहीं लगे स्टैंड अप कर रहा है, ये जेन्युइन प्रमोशन कर रहा है स्टैंड अप इज जेन्युइन दसन वाली गल। हाँ वो गल तो सही है बिल्कुल। सो चलते हैं शिखा मैम के वाल, शिखा आलेवालिया जी साढ़े फिल्म के वन ऑफ द प्रोड्यूसर्स। मैम सब तो पहले तो स्वागत है तुम्हारा पंजाब की धरती से फिर तो, एंड बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन चंडीगढ़।20 साल पहला जब मैं 22 साल दी सी। But yeah, so Chandigarh is home and I'm super excited for this क्योंकि Punjabi culture, मैं मेरी 8 साल की बेटी है उसको मैं एक चीज़ कहती हूँ, I said you know what are you, she said what, I said you're PP, PP क्या है, I said you're a proud Punjabi, I said कभी नहीं कहना Punjabi, you're a proud Punjabi, so I'm proud Punjabi, back to my home ground, you know I'm very excited to do this film। क्या बात है, thank you, I hope everybody likes the film। Definitely. It's a comedy genre, you know. Arya is fantastic in real and reel both. We had a great time making the film. When you'll see the film, you'll see, you know. In today's time, I think theater se jaake baitho, you know, you put your phone off, enjoy, and have a good time. That's what this film is all about, entertainment. Thank you. Is it the hour ega? Aaj di is conference to jada PP to se saare log dasse. We all are PPs, yaar. Absolutely. We are for PP, yaar. Absolutely. We never say you're a Punjabi. You're a proud Punjabi. Proud Punjabi. And definitely. I come from Mumbai, जहाँ पे सारे के सारे गुजराती हैं. So I really have to, you know, I keep telling my people that start, you know, all the Punjabis there that we need to always, you know, make it obvious that we are proud Punjabis. बिल्कुल. थोड़ा जया बिल्कुल शांत बैठे ने उन्हें ना चलते हैं. Proud Marwadi भी है. अमर सर. अमर सर थोड़े को मैं भी कुछ लाइनें सुनना चाहूँगा कि कसी. पंजाबी सीखने की कोशिश कर रहा हूँ आर्या के साथ. सर तुसी ऑलरेडी प्राउड पंजाबी हो सर. कोशिश कर रहा हूँ मैं सीखने की. नहीं सर तुसी बहुत बढ़िया पंजाबी. नहीं नहीं सर तो मैं क्या सर तो बेटर पंजाबी कोई नहीं बोल सकता, कोई भी नहीं. क्यों? क्योंकि सर प्रोड्यूसर है. प्रोड्यूसर तो बेटर कोई पंजाबी बोल सकता है मैम. सर थोड़ी बेस्ट जी जी समझ गया. तो ये बहुत अच्छी पिक्चर बनी है और अवतार जी ने बनाई है और आप लोगों को बड़ा अच्छा लगेगा देख करके. मुझे भी पंजाबी नहीं आती तो मैं हिंदी में बात करूँ. बिल्कुल बिल्कुल आने दो. सबको समझ में आती है हिंदी आती है सबको. हाँ, चलो बढ़िया. इंग्लिश
तो ये फिल्म जो बनी है बहुत ही क्यूट मूवी है, कॉमेडी है, फन फील्ड है. आप जाओ अपना फ़ोन स्विच ऑफ करके देखो और आप बस हंसते रहोगे. आपको पता ही नहीं चलेगा मूवी स्टार्ट कहाँ हुई, ख़त्म कहाँ हुई. वो इतनी क्यूट, फनी, हिलेरियस मूवी है और इसमें इतनी अच्छी स्टार कास्ट भी है. और हमारे साथ जो ये आर्य जी बैठे हैं वो इतने नेचुरली फ़नी है. आज मुझे इतना, मतलब आज बहुत ज़्यादा उनसे बात हुई तो मुझे पता चली. और आप डेफिनेटली जाइए सिनेमाज में, देखिए, आपको बहुत मज़ा आएगा. दैट आई कैन गारंटी फॉर श्योर. मेरे को पंजाबी नहीं आती पर मुझे मालूम है कि फिल्म बहुत अच्छी है, क्योंकि मैं थिएटर में बैठी, मैंने जो प्रीमियर छोटा सा हमने देखा और सब हंसते गए, तो मुझे भी लगा हाँ फ़नी होगी काफ़ी. मुझे खुद तो समझ नहीं आई पर मुझे लगा बहुत फनी है, सब हंसते जा रहे थे. तो यही होता है, काफ़ी बार कॉमेडी फिल्म्स आती है. नहीं, डेफिनेटली आप जाइए देखिए, आपको बहुत मजा आएगा. मैंने जी, इन्होंने आपको भी अब शामिल कर लिया अपने प्योर पंजाबी गैंग में. आई एम ऑनर्ड. क्या बात है. अच्छा, प्योर पंजाबी का एक और छोटा जो एग्जाम्पल है अवतार पाजी ने हमें दिता. जदों पंजाबियों नू हिंदी च गल करन नू कहो ना, वह हिंदी भी इस तरीके नाल बोलते, पता लगता कोई पंजाबी बोल. आपने हमको पहले बताया कि वो सीगा, वो कहंदे हुंदे ना, कितना बड़ा टोआ पाटा है, मांगा जाता है ना टापा जाता है, वो साडे मलवई च निकल के आया होया. क्या बात है भाजी. हुण उहनां कोल चलदे हैं जिन्होंने इस फिल्म नू स्क्रीन प्ले दित्ता, डायलॉग्स दित्ते. अमन सिद्धू भाजी, मैनू पंजाबी आउंदी है. बिल्कुल बिल्कुल मैडम भाजी, इहनू हिंदी नहीं आउंदी है, वो अड़ती है थोड़ी थोड़ी. ऊपर से आप हमें हिंदी बोलवा रहे हो, वो तहां से निकल जाती है. तो फिल्म बारी गल करते हैं आप, है ना, सीरी बारे. जो अवतार भाजी ने दसा कि आप ये कॉन्सैप्ट ते फिल्म बनानी है, तो मैंने लगे कि पहला चलो फन निकलता रहा, फन हैगा स्टोरी दे विच, कॉमेडी फिल्म है, हासा ठट्ठा पूरा हैगा. बट ये फील होया कि यो रिश्ता हैगा जिन्हों आप हुण जिवें हुंदा नहीं कि थोड़ा जिहा इह भुलदे जा रहे ने, सारे खत्म जिहा हुंदा जा रहा, क्योंकि नवीं पीढ़ी फॉरन जा रही है, इतों हूँ सीरी वाला जोड़ा वो थोड़ा जि माहौल घटता जा रहा. तो वो करके लगे कि एक फनी कॉन्सैप्ट भी हैगा, बट नाल एक और रिलेशन है और रिश्ता है जिन्होंने आप भुलते जा रहे हैं. तो वो फिल्म और रिश्ते याद रखने लिए फिल्म देखनी बहुत जरूरी है, तो अपने बच्चों को दिखाने बहुत जरूरी है कि एक रिश्ता है भी है, चाचे मामे ताए तो सारे है, एक सीरी भी अपना जो रिश्ते जो शामिल है. होर कुछ जी, डेफिनेटली तुम छे छे इतने बैठे हो, तुम फिल्म के बारे जिड़िया भी गल्ला दसियां उस तो साड़ी जी एक्साइटमेंट है थोड़ी जी होर बढ़ गई है. सो आई वॉन्ट एवरी वन ऑफ यू टू शेयर जस्ट वन मैमरी सैट के उत्तों जी थोड़ा लगता कि यार तुम हमेशा लैके चलोगे अपने नाल, हे सीरी वे सीरी सैट तो. सो स्टार्ट करते हैं अमन भाजी. हाँ जी, वो हुई सी, चलो मतलब मूवमेंट्स तो बहुत होंगे ने. जो फर्स्ट डे भाजी का सीन सेगा, तो उस तो एक दिन पहला इन्होंने ना कहा कि मैनू फुल नरेशन चाहिए है, क्योंकि मैं भाजी ने पहला परसनली मतलब इन्ना नहीं मिले थे, है ना. मैं थोड़ा जहा घबराया भी कि फुल नरेशन विद इन डायलॉग, एक एक डायलॉग चाहिए मैनू. तो मैं गया, मैं पहुँचने विच मैं कैब कराई, तो उदो अपना बर्मिंगम सी भाजी, है ना. तो मैं होया अद्धा घंटा लेट, तो मैं क्या सॉरी भाजी मैं ना थोड़ा लेट हो गया. भाजी पूरे एटीट्यूड के आए, देखो वो थोड़ी प्रॉब्लम है, मैं टाइम दिता सीगा, तुम हुण शुरू करो. तो मैं सुनानी शुरू की, थोड़ा नर्वस है, हौली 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 भाजी पहले ऐ बैठे से थोड़ा जहा अड़े हुए, तो थोड़ा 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 इदा जाते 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 उस तो बाद मैं लगता असं एक घंटे बाद कच्चे दोस्त से जो सा फुल नरेशन कंप्लीट हुई, कच्चे दोस्त से. तो यह मेरी गुड मूवमेंट सी उतों की, तो बाकी तो होर बथेरे से कई नहीं दस साल होंगे. ओके, डायरेक्टर साहब तो पूछते हैं. मैं ना 10-12 फिल्मा कर रही हाँ, ये फिल्म ही मेरे वास्ते एक बहुत सोहनी मैमरी है. मैं ये एक चीज़ कट के साइड रखा, वो मैं लगता मैं ये कट के वो अपाहिज कर दूंगा. मैं फिल्म मेरी पूरी मैमरी है, मैं मतलब बहुत वधिया लगती है, मेरी सारिया फिल्मों तो वधिया फिल्म मैं हे श्री वे श्री लगती है. चलो जी, एक छोटा जहा सरप्राइज थोड़े सारे लिए होर है. साढ़े नाल हरदीप सर एंड अनिता देवगन मैम भी ज्वाइन करने वाले ने, सो प्लीज वेलकम हरदीप सर एंड अनिता देवगन मैम. बहुत बहुत स्वागत है जी थोड़ा सारे का, थोड़ा दोनों का स्वागत करते हैं जी. एंड बहुत बहुत मुबारक थानू हे श्री वे श्री के लिए. पर बिल्कुल मैम, कुछ आर्टिस्ट इदा के होंगे ने कहते कि वो पंजाबी इंडस्ट्री की रीढ़ की हड्डी स्पाइन की तरह काम करते हैं, तो जो रीढ़ की हड्डी स्ट्रोंग होंगी है तो प्रोजेक्ट अपने आप स्ट्रोंगली डिलीवर होंगे. एंड वो आर्टिस्ट ने साडे अपने हरदीप सर अनिता मैम एक बार उन्होंने जोरदार तालियां. हम जो तुम आए हो तो सब तो पहला हम थोड़े को चार गल्ला सुन लेंगे मिठिया मिठिया. आ जाओ मैम, प्लीज़ माइक थोड़े को. सत श्री अकाल थोड़ा सारे का, इतने बहुत सारा जी आया स्वागत है तुहाडा. बहुत अच्छा लगता हमेशा जदों उस पार तुसी हुंदे हो, इस पार असी हुंदे आ.
मित्रां दा नाँ चलदा। उस फिल्म तो बाद असीं दोवें जाणे दोबारा हे सीरी वे सीरी जिहड़ी भाजी अवतार सिंह हुण वल्लों डायरैक्ट की गई एंड आर्या ते श्वेता इहदे च लीड किरदार कर रहे ने। तो मैं सोचा हमेशा कोई ना कोई लीड किरदार जिहड़ा ना मतलब कल्ला ही करदे आपां, जे मैं कीता सस कुटनी तो मैं कल्ला कीता। मैं ऐतकी अपने घर वाले दा तरला मारिया, मैं कहा ऐतकी ना मेरे ओपोजिट तुसी लीड किरदार करो। तो थैंक्स टू अवतार भाजी कि उन्होंने मेरी ये बेनती स्वीकार किया। तो असी चार जने लीड करैक्टर च हैं इस वेले, आर्या ते श्वेता तो बाद मैं ते हरदीप जी। बहुत प्यारी फिल्म है, बहुत सारिया फिल्म असी विदेशों के कीतियां ने जिहड़ियां अलग अलग कहानियां तुसी भी देखते रहिंदे हो अक्सर। उन्होंने कई तुहानू पसंद आउंदियां, कई नहीं आउंदियां, बट कई बार इंज भी लगता हुंदा जिवें धक्के जिहदे नाल ही बाहर फिल्म शूट की है। ये वाली कहानी जिहड़ी बड़ी क्रिस्पी आ, सबजैक्ट थोड़ा जिहा यूनीक लगा सानू। वैसे तो असं हमेशा ही कहने बट ये वाकई थोड़ा जिहा अलग कुरकुरा जिहा सीगा, तो मैं कहा यह किया जा सकता। सो अमन हुणा ने इहदी स्क्रिप्ट की है ना भाजी? हाँ, अमन हुणा ने स्क्रिप्ट की, तो बहुत अच्छा काम हमेशा की तरह। तो अवतार भाजी नाल काम करके तो बहुत ही वधिया लगता, ऑलवेज असी उड़ीकते रहने कि एक फोन आवे जिससे लिखा हुए डायरैक्टर अवतार सिंह, तो वो बैल जदों भी वजदी है तो फिर लगता कि कोई ना कोई चलो अच्छा काम करन नू मिलेगा। भाजी दे नाल मेरी ये पहली फिल्म सी, मेरी पहली फिल्म की आप इकट्ठे ने। हाँ जी वाइफ जी तो बाद पहली फिल्म की ना। अपने घर वाले नाल तो मैं थोड़े नाल पहली फिल्म की ना। हाँ जी जोड़ी की गल कर रही ना, अज मैं सिर्फ जोड़ी की गल कर रही हूँ। और आर्या दे नाल भी साडी दोवां जणियां दी पहली फिल्म है, श्वेता दे नाल भी। तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है स्टोरी जी, बड़ी मज़ेदार है। असीं दोवें जणे इहदे च कॉमिक किरदार निभा रहे हैं। तो आर्या हुणी साडे मालक ने, तो पिंड दे दो सधारण बंदे जिहड़े सीरी ने आर्या दे फादर दे पिंड दे विच, ते किवें ओह किन्ना हालातां दे विच बाहर पहुँच जाते हैं सीरी तो दी वाइफ, तो फिर ये शरीफ बंदियां दे असीं पल्ले पै जांदे आ, ते ये सानू कढ़न नू फिरदे आ, ते असीं इन्हां नू छड्डन नू नहीं फिरदे। तो बहुत सारे पंगे पैंदे आ जिंदगी दे विच, फिर इहो जिहे वी पाल आउंदे आ कि असीं इमोशनली एक दूसरे दे नाल बहुत ज़्यादा जुड़ जाने। तो उस तो बाद कहानी जिहड़ी उह नवां रूप लैंदी आ, बहुत ही ज़्यादा कॉमिक फिल्म जिहड़ी आ बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाती है, तो आखिरी अपने अंत ते बहुत खुशी खुशी पहुँचती है कहानी। सो बड़ा मज़ा आया वाली फिल्म करके। जदों भी तुहानू कोई खुभ के अच्छा काम करन दा मौका मिलता तो नैचुरली अच्छा लगता है। असीं बेसिकली तो थिएटर दे आर्टिस्ट हाँ, थिएटर दे विच अलग अलग रंगां दे अलग अलग शेड्स दे असीं किरदार हमेशा कीते, पर मैनू कई बार लगता हुंदा कि सिनेमे ने सानू बन्न लिया दो चार किरदारां दे विच ही। लेकिन थैंक्स टू अवतार भाजी एंड अमन के इन्हां दी वजह करके आह वाली फिल्म जिहड़ी इहदे च इक टोटली मतलब ब्रेक कीता असीं उस चीज़ नूं, ते की कहिंदे हुंदे ट्रांसफॉर्मेशन अंग्रेजी च, ट्रांसफॉर्मेशन। सो ओ हम भी बनी बड़ी क्योंकि सानू पता ही नहीं सीगा वी की कहिंदे। सो यू नो ट्रांसफॉर्मेशन जिहड़ी इहदे च हैगी आ, ते तुसीं हमेशा वक्खरे काम नूं माण दित्ता, सत्कार दित्ता, पसंद कीता। असीं अपने वल्लों जी जान नाल कोशिश कीती, बहुत सारी मेहनत कीती, जिन्ना कुछ वधिया कीता ओह सारा मेरा है, मेरी क्रिएशन। जिन्ना गलत होया ओह हरदीप ते आर्या ते भाजी दी वजह करके, जां अमन ने सही नहीं लिखिया। सो उहदे लई मतलब जो तुसीं फिल्म देखोगे क्रैडिट्स सारे मैनूं देणे आ, जिहड़ियां माड़ियां चीज़ां ओह इन्हां तिन्हां चारियां दे हिस्से, क्योंकि मैं तो हमेशा वधिया ही करदी, तुहानूं पता ही आ मैं कदी माड़ा काम कीता ही नहीं। मेरे नाल जिहड़े हुंदे ओह जिवें दा करो ओही माड़ा करदे, फिर उहनां करके थोड़ा जिहा मेरा भी डाउन हो जाता कोई डायलॉग जां कोई होर चीज़। बेसिकली तुहानूं पता मैं बड़ी अच्छी आर्टिस्ट हाँ, मतलब हुण मैं अपने मूँह की कहां चंगा नहीं लगता है ना। ताड़ियां दे नाल दस दिंदे मैम नूं कितना प्यार करते सारे। थैंक यू इहो जिहियां चीज़ां सारियां ने इस फिल्म चो। बेसिकली मैं इस करके ये सारा कुछ बोल रही सी कि मैं तुहानूं ये दसना चाहुंदी कि फिल्म इन्नी ही लाइट है जिन्नी लाइट हुणे ये कन्वरसेशन मैं तुहाडे नाल कीती। मैनू लगता है कि जिहड़ा भी बंदा एक वारी सिनेमाघर दे अंदर चले जाएगा ना वो पूरी फिल्म वेखे बगैर उठ नहीं सकेगा। ये सब तो वड्डा हासिल होएगा इस फिल्म का। और पिंड ते लंदन दोवां चीज़ां नूं असीं मिक्स कीता इस फिल्म दे विच, ते बहुत मज़ा आया ये किरदार करके। ते बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि तुहानूं सारिआं नूं भी बहुत अच्छी लगेगी।
मेरे वालों सारी टीम नूं बहुत सारियां दुआवां, बहुत सारियां मुबारकां, ते सब तो वध के श्वेता ते आर्या दे लई। परमात्मा करे फिल्म बहुत ज़्यादा हिट होवे। इन्हां नाल तो मैं धक्के नाल काम ही कर लैणा, उन्हां नाल फिर मैं थोड़ा जिहा, कहिंदे हुंदे ना, स्ट्रगल करना पैंदा। तो यह फिल्म हिट होगी तो फिर मैं इन्हां नूं लगेगा मैं लक्की चाहम आ, तो फिर मैनूं लैणगे अपनी फिल्म च। सो थैंक यू वेरी मच। मैं एक बार कर लो पहले, तुसीं ताली बजा। नहीं, मैं बस बस एक चीज़ कहना चाहवागा, थैंक यू सो मच मैम, तुसी दोनों इस फिल्म के पार्ट बने, बहुत बहुत ज़्यादा सीखन नू मिले। एंड एक चीज़ बस मैंने लगी कि मैम ने जो कहा वो गलत सी, ए मेन लीड है, ए पैर है, मेन लीड इज दिस पैर। श्वेता एंड मी जो हैं इन्हों नू सपोर्ट कर रहे हैं, इन्हों तो सीख रहे हैं इस फिल्म। गल जोड़ी की कीती है मैम ने, तो असं यही प्रे करांगे जी ये जोड़ी हमेशा सलामत रहे। सो जोड़ीदार वाल चलते हैं, हरदीप सर। शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी। तुहानू सबनों सत श्री अकाल, सलाम, जींदे वसदे रहो जी। तुसी हमेशा बहुत साथ दिता, बहुत सारिया गल्लां फिल्म बारे अनीता ने दस दित्तियां, कहानी बारे, तो मैनू खुद बड़ा अनीता जी ने दस दिता जी तुहानू सारा कुछ। सो बहुत मज़ा आया फिल्म करदिआं। तो अवतार जी उन्हां नाल मेरी पहली फिल्म है, वैसे इन्हां नाल मेरी पुरानी थिएटर दे, क्योंकि असी रहे रंग करमी हुण भी मसरूफ हसरा ते, तो इन्हां दे नाल वाह वास्ता तो मेरा सीगा, पहलां जाणदे सी इक दूजे नूं, पर इन्हां दे नाल फिल्म दे विच कम करना जिहड़ा दा तजर्बा मैनूं बहुत अच्छा लगा। बहुत ही पंक्चुअल सी टाइम दे, और बहुत वधिया ढंग दे नाल दसते सी कि करैक्टर इदा। मैं याद है कि इस फिल्म के जो शुरू किया था, मैं कहते कि तुम एक मलवई करैक्टर करना, तो मैं माझे का रहने वाला, तो मैं ये एक मैं मलवई जी बोली वह मैं बोली, क्योंकि थोड़ा थिएटर से होने करके मैनू सीगा, तो इन्हों पसंद आया, मैं बहुत वधिया लगा, तो बहुत वधिया ढंग ने काम कराया। मैं याद है कि इन्ने पंक्चुअल से कि होटल तो असी जाना, तो इन्होंने जो गड्डी बैठना सुखनी अपना जपजी साहब का पाठ लगा हों सवेरे सवेरे, जो असी लोकेशन पर पहुँच जाना, तो वह पाठ समाप्त होना, तो नाल ही जाके बस चाह पी के तो काम शुरू हो जाता सी, कोई फालतू गल नहीं। हाँ, हसण वाले टाइम तो हासा ठट्ठा चलता सी। अमन भी बहुत अच्छा राइटर, इन्हें बहुत अच्छा काम किया। आर्य होना मेरा पहला तजर्बा से, मैंने लगा ही नहीं, मैं सोचा कि चलो राजी होना काम भी किया, उन्होंने मिले भी, क्योंकि मैं उन्होंने सीरियल किया महाराजा रणजीत सिंह अमृतसर के, तीन चार महीने असं कट्ठे शूट किया, आते जाते रहते। तो आर्या नाल भी बहुत मज़ा आया, ये सारी फैमिली इन्नी प्यारी है, क्योंकि नादरा जी नाल भी साडा बड़ा वाह वास्ता, क्योंकि रंगमंच के साडे कोल नाटशाला दे साडे फैसटिवल दे विच प्ले वगैरह करना आते रहते हैं, तो वैसे भी मिलते हैं अमृतसर के नाल, उन्हां दी बड़ी मुहब्बत है, तो बहुत वधिया लगा। श्वेता ने भी बहुत कमाल काम किया, तो सारी टीम नूं बहुत बहुत मुबारक जी, तो तुहाडा सब का साथ इस तरह बनया रहे, पंजाबी सिनेमा जिहड़ा वह जिंदाबाद रहे, और असीं इस तरह नवें नवें जिहड़े आ वह काम जिहड़े करदे रहिए, और ये जिहड़ी है प्रेरणा स्रोत बनते रहिए। बहुत धन्यवाद, बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद। क्या बात है जी, खूबसूरत लोग, खूबसूरत कन्वर्सेशंस। सो हुण मैं रिक्वेस्ट करांगा मीडिया नूं, ये वेड़ा बिल्कुल थोड़े लिए सजाया गया, सो खुले दिल नाल तुसीं अपना सवाल पूछ सकते हो साडी फिल्म दी सारी स्टारकास्ट दे नाल, प्रोड्यूसर्स दे नाल, डायरेक्टर साहब दे नाल। सत श्री अकाल सारी टीम नूं। सत श्री अकाल जी। जी इधर भाजी, इधर इधर जी, लाइट से बिल्कुल पिछे, मैं बह जाना फिर दिखा। हाँ ठीक हो जी, बहुत वधिया तुसीं। राइट, सो जो तुसीं आने हो या अंकल आने, असीं सारे बहुत प्यार करते हैं थोड़ी फैमिली नूं, जो तुसीं आने अंकल बारे पुछदे कि वो ठीक ने, जो अंकल आते असीं पुछदे भी भाजी ठीक ने साडे, तो ये प्यार आ जिहड़ा मतलब थोनों सारे जने, सारा पंजाब भी बहुत प्यार करता है। और एक मैं गल थोड़े तो जानना चाहुंदा आ, अंकल तो बहुत बारी पुछिया गया ये सवाल कि तुम साडे हो, साडे पंजाब दे विच बहुत काम किया, कि तुम कोई इदा की फिल्म प्लैन करते हो जिवें धर्मिंदर जी ने अपने बनाई सी, या यमला पगला दीवाना बनाई सी जिहदे विचों सनी भाजी ते बॉबी भाजी दोनों सीगे, तां तुसीं इदा दी इक फिल्म होवे जिहदे विच अंकल होण तुसीं हो या प्रतीक भाजी होण, तां पंजाब दे विच खास तौर ते। जरूर जरूर असीं प्लैन कर रहे हैं, एंड इस तरीके नाल प्लान करेंगे कि फिर उन्हें मराठी च भी कर सकें। प्रतीक है ना जी। नहीं, बायलिंगुअल बना देंगे उन्हें, लेकिन मखौल अपनी जगह, लेकिन जरूर प्लान करेंगे इस तरीके नाल। बहुत वधिया थॉट है तुहाडा, जरूर प्लान करेंगे जी। सारे नूं सत श्री अकाल, मेरा नाम मनप्रीत सिंह औलख है। हरदीप भाजी तुहानूं सवाल है, फिल्म दे विच देखा कि शराब भी थोड़ी बहुत पीती, शराबी का करैक्टर सीगा जी।
कभी सैट तो ऐ होया कि बाहरला देश है, ठंड भी बहुत है यार, सीन हो नहीं रहा, छेट छेट ला लिए। गल इस तरह दोस्त पे, मैं दारू पानी बहुत पीता जिंदगी ते, बट हुण तौबा हो गई, मैं अपना कोटा खत्म कर चुका ते उदो भी वह मेरा कोटा खत्म दे देन सी। नहीं तुसी ये समझो अनीता मैडम नहीं बैठे कोल, नहीं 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 तुसी अनीता नहीं, एक होंदी है शराब छड्डनी, एक होंदी है शराब दी कुत्ते झाक, मैं कुत्ते झाक भी छड्डती ते बड़ा सौखा ना। मैम मेरा तुहानू दोवां नू सवाल है कि जो तुहानू दोवां नू इकट्ठे लैंदे आ तां मतलब कोई फैमिली डिस्काउंट हुंदा, ए जोड़ी इकट्ठी आ रही है तां इन्ना डिस्काउंट? असीं वैसे ही बड़े सस्ते हैं, सानू तो कोई प्यार ना आवाज मारे असीं उंज ही आ जांदे, पैसों की तो गल ही नहीं, पंजाबी इंडस्ट्री बिल्कुल नहीं। तुसीं ये बॉम्बे वालों नू पुछ के वेखियो कि असीं इन्हां कोलों किन्ने पैसे लए, ओह हैरान ही हो गए। और उस तों बाद मतलब जिन्नी सस्ती ये वाली फिल्म बनी है, मैनूं नहीं लगता कि हुण तक जिन्नियां बॉम्बे च असीं फिल्मां भेजियां इस तों सस्ती कोई फिल्म होएगी, वह इस गल्लों होर ज़्यादा हैरान हो गए, फिर डुब के हैरान होए ने, इस करके इन्ने अच्छे तरीके नाल लॉन्च कर रहे हैं। सत श्री अकाल हरदीप जी, तुसीं अमृतसर दे हो है ना, माझी वाले आपां कहिंदे आ की करन दिया तो की करदा, ती दा सफर किद्दां दा रहा आपां जदों मलवई बोली? बहुत वधिया रहा जी, क्योंकि मैनूं याद है एक बहुत समा पहला संगीत नाटक अकैडमी ने अमृतसर दे विच ना एक प्ले करवाया सी ढोल सिपाही, बिंदर जी थोड़ा दा लिखिया होया सीगा वो पटियाले तो, ते वो सारा ही नाटक जिहड़ा सी मलवई भाषा च सीगा, तो उहदे विच मैं एक छड़े का करैक्टर किया सी गाबू छड़े का, तो उस करके मैं थोड़ा जिहा वो ईजी सीगा, बाकी दोस्तां मित्रां दा जिहड़ा घेरा, बाकी हुण तां मैं समझदा कि जिहड़े हिसाब नाल हुण मीडिया जां आपां आदान प्रदान है, तुसीं देखो पंजाब च एक पासों दूजे पासे जाणा होवे की टाइम लगता, हुण कोई वो नहीं रह गया कि कोई मलवई मजहल जां सारा कुछ, हुण सारा कुछ इकट्ठा ही हो गया, कि ते बाकी बहुत मज़ा आया और मैनूं बहुत वधिया बोली लगती है वो, ਕਿਵੇਂ ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਲੈ ਆਪਣੇ ਵਾਲਾ ਭਤੀਜਤਾ ਦੇਣੇ ਸੁਪਨੇ ਦੇਖਣ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਨੂੰ, ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਅਵਤਾਰ ਭਾਅ ਜੀ ਨੂੰ ਆ। ਭਾਅ ਜੀ ਪਿੱਛੇ ਜੀ ਇੱਕ ਫਿਲਮ ਆਈ ਸੀ ਪੰਜਾਬੀ ਉੜਾ ਜਿਹੜਾ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਟ੍ਰੇਲਰ ਦੇਖਣ ਤੋਂ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾਉਣ ਲੱਗ ਗਏ ਸੀ ਵੀ ਹਿੰਦੀ ਮੀਡੀਅਮ ਦੀ ਇੱਕ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਉਸ ਕਨਸੈਪਟ ਦੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਟ੍ਰੇਲਰ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਏ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਦੇਖਣ ਤੋਂ ਅਤਿਥੀ ਤੁਮ ਕਬ ਜਾਓਗੇ ਜਾਂ ਗੈਸਟ ਇਨ ਲੰਡਨ ਦੀ ਝਲਕ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ, ਕੀ ਇਹ ਫਿਲਮ ਵੀ ਉੱਦਾਂ ਦੇ ਭੁਲੇਖੇ ਦੂਰ ਕਰੂਗੀ ਜਦੋਂ ਫਿਲਮ ਦੇਖਾਂਗੇ? ਨਹੀਂ ਵੀਰੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਡਾ ਵੈਸੇ ਭੁਲੇਖਾ ਹੀ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਦੂਰ ਨੇੜੇ ਵੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਚੁੱਕਿਆ ਵੀ ਇਹ ਐਕਚੁਅਲ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਬਰਨਾਲੇ ਦੇ ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਸੀਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਆਪਣੇ ਸੀਰੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀਗਾ, ਪਰ ਉਸ 'ਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕੰਟਰਾਸਟ ਹੈ, ਇੱਕ ਸੀਰੀ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਪਿੰਡ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਲੰਡਨ ਇੱਕ ਬਿਲਕੁਲ ਮਤਲਬ ਉਹ ਇੱਕ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖਿਆਂ ਦੀ ਇੱਕ ਅਪਰ ਕਲਾਸ ਦੀ ਸੁਸਾਇਟੀ ਹੋ ਗਈ, ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਕੰਟਰਾਸਟ ਨਿਕਲੇਗਾ, ਮੇਰੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਊਗਾ, ਮੈਂ ਕੰਟਰਾਸਟ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਕੰਟਰਾਸਟ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ, ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਇੱਕ ਕੰਟਰਾਸਟ ਹੈ। ਹਾਂ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਵੈਸੇ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਬਾਈ ਚਾਂਸ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਵੇ, ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਕੋਈ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਵੇ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਉਸ ਫਿਲਮ ਨਾਲ ਇਸ ਫਿਲਮ ਦਾ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਅਵਤਾਰ ਸਰ, ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਦਿਸ ਸਾਈਡ, ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ ਰਾਜੇ, ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਫਿਲਮ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਨਿਊਜ਼ ਤੋਂ ਇੰਸਪਾਇਰ ਹੋ ਕੇ ਲਿਖੀ, ਦੂਜਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸੀਰੀ ਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਮਿੱਠੂ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਪਲਾਨ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਸੀਰੀ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਦਾ? ਰਾਜੀ ਮੈਂ ਖੁਦ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਊਂਗਾ, ਮੈਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਕਿਹੜਾ ਲਵਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ, ਮੈਂ ਪਟਿਆਲਾ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਨਾ ਇੱਥੋਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਾਡਾ ਟਰੈਕਟਰ ਵੀ ਉਹੀ ਚਲਾਉਂਦਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਸੀਰੀ ਵੀ ਉਹੀ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਟਰੈਕਟਰ ਪਟਿਆਲਾ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋਸਟਲ 'ਚ ਆਵੜਦਾ ਸੀਗਾ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਪਿਆਰ ਸੀ ਮੇਰਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ। ਆਰਿਅਨ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਇਹ ਜੋ ਸੀਰੀ ਦਾ ਕੰਸੈਪਟ ਹੈ, ਇਹ ਜੋ ਸੀਰੀ ਦਾ ਕੰਸੈਪਟ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਤਾਂ ਕਦੀ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਬੋਂਬੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸਿੱਖ ਰਿਹਾ, ਸੋ ਸੀਰੀ ਵਰਡ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਤਾਰੁਫ ਸੀ ਜਾਂ ਇਸ ਫਿਲਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਝ ਪਾਏ? ਇਸ ਫਿਲਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਵੈਰੀ ਓਨੈਸਟਲੀ ਇਸ ਫਿਲਮ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਇਆ ਇਹ ਕੋਨਸੈਪਟ, ਸਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਅਮਨ ਦੇ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸਕ੍ਰਿਪਟ ਨਰੇਸ਼ਨ ਥਰੂ ਦੈਟ, ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਕੈਰੈਕਟਰ ਸਮਝਿਆ, ਇਸ ਪੂਰਾ ਕੋਨਸੈਪਟ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ, ਜੱਟ ਐਂਡ ਸਿਰੀ ਦਾ ਕੀ ਬੋਂਡ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਿਆ, ਐਂਡ ਫਿਰ ਮੈਮ ਔਰ ਸਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਬੋਂਡ ਬਣਾ
मैं लगता मैं इस कैरेक्टर दे नाल एंड थ्रू मैं इन पूरे सीरीज का जो कॉन्सेप्ट है एंड इनकी बॉन्ड दे नाल मैं समझ पाया कि ये इमोशन की है. थैंक यू सो मच. एक सवाल अनीता मैम और हरदीप सर नु है. जी जी. अनीता मैम सेम प्रोफेशन दे विच व्याह करौन दे फायदे ज्यादा ने या नुकसान? असी शुरू तो ही बेटा से प्रोफेशन च सीगे जदों दी मैं सुरत संभाली. सो जदों तक मत आई भी सेम प्रोफेशन च नहीं व्याह करवाना चाहिए उदों फिर दिमाग ने देर हो चुकी सी. दिल ने फिर आवाज़ ही नहीं दिती कि होर किसी प्रोफेशन च जाया जाए. बट यह कि गल प्रोफेशन की होंगी नहीं होंगी मैनू लगता हों कि दिलों के सौद्या की गल हों. सो दिलों का सौदा जोड़ा बड़ा मजबूत सौदा इस करके दिल जित गया दिमाग हार गया. अवतार भाजी तुहानू सवाल है. साढ़े पिंड जट्टा जिमीदारा ने दो सफ़र तय किए बड़ी छेती ना तय किए सीरी तो लैके कि सीरी के नाल गल्लां चलते सी. हुण तकरीबन हरेक जिमीदार के हाथ के उन्होंने मुंडे के हाथ के फोन है उहदे अंदर आईफोन के अंदर सीरी हैगी है. तुहानू की लगता है कि एक ए साइड है दी कि तरक्की की असी बहुत छेती तरक्की की है नहीं तो तुसीं देखो बहुत सारिया कम्यूनिटीज़ आ जिथे किसान अज भी गरीब है. फिल्मों के यही दिखाया जाता है भी किसान पाटे लीड़े वाला सैकल पर जा रहा सैकल भी पेंचर है. बट असी जो पंजाब दे ने वो तय किया एक चंगा चंगा वे है. दूसरे पास ये है कि असी ज्यादा इस करके है क्योंकि असी बाकी सब नालों साडे सीरी भी ते साडे जट भी दोनों सब नालों ज्यादा मेहनती ने. हाँ जी. हाँ एक मेरा दूसरा पक्ष ये भी असी बहुत छेती टेक्नोलॉजी के नाल जुड़ गए कुछ ज़्यादा भी जुड़ गए. दो पक्ष है तुसी एज अ डायरैक्टर क्योंकि तुसी ज़्यादा समझते हो कला फिल्म नूं नहीं आसे पासे नूं भी समझा होएगा तुसी कहड़े पक्ष नूं कहिंदे वधिया वधिया साइड है? वीरी कुछ भी ना जिंदगी च जिहड़ा कोई भी अत वह माड़ी होंदी है. मैं कहना बैलेंस होना चाहिए ना बहुत ज़्यादा तुसी असी अखां बंद करके अग्गा दौड़ते पिछा चौड़ भी नहीं करना और पिछे भी नहीं रह जाना भी चल कोई गल नहीं है ना. सानू एक बैलेंस करके लाइफ चलनी चाहिए है ना उधरला सिरा ना उधरला सिरा बिल्कुल बचकारला एक बैलेंस होना चाहिए. सत श्री अकाल सारी टीम नू कॉन्ग्रेचुलेशन सारा नू. एंड मेरा क्वेश्चन अनीता मैम एंड हरदीप सर नू है. तुसी इस मूवी दे विच फर्स्ट लाइक बहुत टाइम बाद आए हो नाल ता कोई बेस्ट मैमरी ऑन सैट जो कि थोड़े लिए बहुत मैमरेबल एंड उस तो बाद इस अज आए हो ता और मैमरेबल जिहड़ी चीज़ है वो याद आ रही है कि यस दैट वाज सो मैमरेबल फॉर अस. बहुत सारिया गल्लां ने जिहड़ियां चेतियां च इस फिल्म नू शूट करदे आ पर जिहड़ा सब तो मैनू खूबसूरत लगा कि मैनू याद है कि फिल्म दे विच एक सीन सीगा उहदे च अनीता ने किचन दे विच ना कम करना सी मतलब कि सारा कोई सब्जी भाजी का जिहड़ा कम सीगा ते साढ़े शूट दे विच साढ़े नाल पंजाबी मुंडे जिहड़े इत्थों स्टूडेंट्स जांदे ने उह कम कर रहे सीगे ते वह अनीता ने उत्थे रोटियां भी ला दित्तियां दाल भी बन गई तो वह खाना उन्होंने खाधा तो वह फिर दो तीन दिन वो शूट चलता रहा किचन के ही तो अनीता रोज़ कोई ना कुछ बना दें खाते तो वह ना अनीता इन्ना प्यार कर लगे कि मतलब वो कहते सानू साड़ी मम्मा याद आती है तो सानू बड़ा वधिया लगा सी बड़े चिर बाद माँ के हाथ की रोटी खाधी है तो उन्होंने तो एक बच्चे मैं पूछा मैं पंजाब कदों जाना मैं इन्ना जे पूछया तो उन्हें साइड से मूँह किया तो रोन लग गया तो उस चीज़ ने सानू बड़ा भावुक कर दिता ते बड़े खूबसूरत एहसास भी ने ते बड़े इस तरह के एहसास भी ने फिल्म नाल जुड़े हुए. बाकी बहुत वधिया माहौल दे विच फिल्म शूट हुई है ते बहुत सारिया यादा ने. थैंक यू सो मच. एक्चुअली फिल्म क्योंकि सीरी दे बारे सीगी ते साडा दोवां जणे दा काम इह सी कि असीं घर दे काम करन नूं संभालणा ते बहुत ज़्यादा सीन जिहड़े सीगे उह जां ते ड्राइंग रूम च सी जां फिर उत्थे ओपन किचन सीगी उहदे विच सीगे ते साडे लई मैनूं लगदा कि साडी बॉन्डिंग भी शायद ज़्यादा इसे करके बनी ਕਿ ਡੇਲੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਭਾਜੀ ਸੀਨ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੱਢ ਲੈਂਦੇ ਸੀ. ਨਹੀਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਉਹ ਸੀਨ ਕੱਢਦੇ ਨੇ ਉਹ ਹੋਇਆ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਿਚਨ ਸੀਨ ਲਾਇਆ ਨਾ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਦੀ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿਚਨ ਸੀਨ ਕਰਦੇ ਨਾ ਮੈਂ ਸੀਨ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਰੋਟੀ ਆ ਗਈ ਰੋਟੀ ਖਾ ਲਓ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਆਹ ਦਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਜੀ ਭੈਣ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਜੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸੀਨ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਨਾ ਮੈਂ ਉਹ ਸੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾਲ ਬਣਾ ਲਈ ਸੀਗੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਫਿਰ ਇੱਕ ਸੀਨ ਕਿਚਨ ਦਾ ਲਾ ਦਿੰਦਾ. ਉਹ ਲੜਕੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰੋਟੀ ਖਾਣੀ ਅਤੇ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਦੋਂ ਸਾਡਾ ਬੇਟਾ ਵੀ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਅਮਰੀਕਾ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਸੀ ਉਹ ਸਾਡੇ 'ਚ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਸੀ. ਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਇਕੱਠੇ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਲੱਗ ਪਏ ਆਰਿਆ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਸੈੱਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ਵੇਤਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਉਹ ਵੀ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਤੁਸੀਂ ਹੋਮ ਸਿਕਨੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਾਣੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਮਿਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਸੋ ਮੈਂ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਰਦ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ 'ਚ ਬਦਲਿਆ
ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਖਾਣੇ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕੀਤੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਵਾਦ ਲੱਗਾ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰੋਜ਼ ਰੋਜ਼ ਬਣਵਾਉਣ ਲਈ ਮੇਰੀ ਤਾਰੀਫ ਕੀਤੀ। ਪਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਮਿਲ ਕੇ ਖਾਂਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਦਿਨ 'ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਸੋਹਣੇ ਪਾਲੀ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਇਕੱਠੇ ਬੈਠਦੇ ਸੀਗੇ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਖਾਣਾ ਬਣਾਵੇ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨ ਤਾਂ ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਬਸ 10-12 ਦਿਨ ਉੱਡਦੀ ਫਿਰਦੀ ਰਹੀ ਉੱਥੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਮੈਮ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਸਰ।